फोटो पंडित पंडित पंजाब के सरहिंद स्टेशन पर आज सुबह ट्रेन संख्या 12,204 अमृतसर सहरसा के एक डिब्बे में आग लग गई। किसी के हताहत होने की खबर नहीं है। रेल मंत्रालय के अनुसार आग बुझा दी गई है। सूचना मिलते ही रेलवे कर्मचारी, राजकीय रेलवे पुलिस, जीआरपी, रेलवे सुरक्षा बल आरपीएफ और स्थानीय पुलिस की टीमें मौके पर पहुंच गईं। चला दो करना चला दो काफी